एक खाली कैन से हम लोग कार की आवाज निकाल सकते हैं। तो मैं भी सीख के रहूंगा। मैंने भी एक कैन को लेकर उसको सेंटर में से कुछ इस तरह से दबा दिया और जैसे ही पहली बार ट्राई किया ये तो हुआ ही नहीं। मैंने दूसरी बार ट्राई किया लेकिन ये फिर भी नहीं हुआ। तो मैंने इसको इतनी बार ट्राई किया कि एक बार के लिए मेरा गला ही सूख गया कि तभी मुझे इसकी ट्रिक के बारे में पता चल गया। लेकिन ये क्या यार, आप लोगों ने अभी तक वीडियो लाइक नहीं किया? जल्दी से लाइक कर दो यार। अभी ये सुनो।